नमस्कार। औद्योगिक प्रसंस्थानों के व्यवसाय मशीनिस्ट ग्राइंडर के विषय सैद्धांतिक की पाठचर्या में अंकित ड्रिलिंग मशीन पर आपको आज मैं प्रशिक्षण प्रदान करूंगा। परिचय। ड्रिलिंग मशीन धातु चाहे कितनी भी नर्म क्यों ना हो, परंतु यह संभव नहीं कि अकेले ड्रिल से ही उसमें सुराख किया जा सके। अतः किसी न किसी यंत्र की आवश्यकता पड़ती है जिसे ड्रिल को मजबूती से पकड़कर घुमाते हुए सुराख किया जा सके। ऐसी मशीन को हम ड्रिल मशीन कहते हैं। यह मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। पहला पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन, दूसरा फिक्स ड्रिलिंग मशीन। पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन ऐसी मशीन जो आसानी से उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाई जा सके, उसे पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। यह हाथ या बिजली द्वारा चलाई जाती है। यह निम्न प्रकार की होती हैं: हैंड ड्रिलिंग मशीन, बेस्ट ड्रिलिंग मशीन, रेचिड बेस ड्रिलिंग मशीन, रैचेट ब्रेस ड्रिलिंग मशीन, इलेक्ट्रिक हैंड ड्रिलिंग मशीन, न्यूमेट्रिकल ड्रिलिंग मशीन। हैंड ड्रिल मशीन यह छोटे साइज की ड्रिलिंग मशीन होती है जिसका प्रयोग छोटे साइज के सुराख के लिए किया जाता है। इसकी बनावट में एक हैंडल, दो बेवल गियर, एक स्पेंडल और एक चक होता है। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग छोटे छोटे जॉबों पर 6 मिलीमीटर साइज तक सुराख करने के लिए किया जाता है। ब्रेस्ट ड्रिल मशीन यह हैंड ड्रिल मशीन की तरह होती है जिसके ऊपरी सिरे पर एक ब्रेस्ट प्लेट लगी होती है। यह साइज में हैंड ड्रिलिंग मशीन की अपेक्षा बड़ी होती है। इसका प्रयोग सीने की ताकत लगाकर किया जाता है जिससे अधिक दबाव दिया जा सके, इसलिए इसको ब्रेस्ट ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग हल्के कार्यों पर 12 मिलीमीटर साइज तक के सुराख करने के लिए किया जाता है। रैचेट ब्रश ड्रिलिंग मशीन इस प्रकार की ड्रिलिंग मशीन में स्क्वायर टेपर शैंक ड्रिल का प्रयोग किया जाता है। इस मशीन का प्रयोग प्रायः वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर हैंड या ब्रिस्ट ड्रिलिंग मशीन का प्रयोग नहीं कर सकते। इसकी बनावट में एक पिलर, सपोर्टिंग आर्म और रैचेट ब्रश होते हैं। इसका प्रयोग वहाँ पर किया जाता है जहाँ पर अन्य ड्रिलिंग मशीनों का प्रयोग करना संभव नहीं है। रैचेट को जब सीधी दिशा में घुमाते हैं तो ड्रिल घूमता है, और रैचेट को जब हम उल्टी दिशा एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो ड्रिल नहीं घूमता। इस प्रकार इसमें बहुत कम स्पीड से ड्रिलिंग की जा सकती है। इसके द्वारा हम 9 मिलीमीटर से 20 मिलीमीटर साइज तक के सुराख कर सकते हैं। इलेक्ट्रिकल ड्रिलिंग मशीन जो ड्रिलिंग मशीनें बिजली या पावर से चलाई जाती हैं उन्हें पावर ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। पावर ड्रिलिंग मशीन पर एक बिजली का मोटर लगा होता है जिससे हम इस पर लगे ऑन और ऑफ के स्विचों को दबाने से मशीन को चलाया या रोका जा सकता है।
इस पर एक हैंडल लगा होता है जिसको पकड़कर ड्रिलिंग करते समय दबाव दिया जाता है। इस मशीन का प्रायः एक स्थान से दूसरे स्थान तक जॉब के पास ले जाकर कार्य किया जा सकता है। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग प्राय वहाँ पर करते हैं जहाँ पर बड़े-बड़े जॉबों को दूसरे प्रकार की ड्रिलिंग मशीनों के टेबल के साथ बाँधना संभव ना हो। प्राय निम्नलिखित प्रकार की पावर ड्रिलिंग मशीनें प्रयोग में लाई जाती हैं। पहला, 9 मिलीमीटर व्यास तक के सुराख करने के लिए लाइट ड्यूटी टाइप, 15 मिलीमीटर व्यास तक सुराख करने के लिए मीडियम टाइप, 20 मिलीमीटर व्यास तक सुराख करने के लिए हैवी ड्यूटी टाइप मशीन का प्रयोग करते हैं। न्यूमेट्रिक ड्रिल मशीन, इस प्रकार की ड्रिलिंग मशीन छोटे साइज की होती है जिसको हम अधिक स्पीड से चलाया जा सकता है। इस मशीन के द्वारा बहुत ही शुद्धता से सुराख किए जा सकते हैं। इस मशीन पर फीड हाथ की सहायता से लीवर को दबा दबाकर दी जाती है क्योंकि इस पर ऑटोमेटिक फीड देने का प्रबंध नहीं होता। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग 12 एमएम तक साइज के छोटे सुराख करने के लिए किया जाता है। फिक्स ड्रिलिंग मशीन, ऐसी मशीन जो एक स्थान पर फिक्स हो और उनका प्रयोग ड्रिलिंग, रीमिंग, टैपिंग आदि ऑपरेशन किया जा सके, उसे हम ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। यह निम्न प्रकार की होती हैं: बेंच ड्रिलिंग मशीन, पिलर टाइप ड्रिलिंग मशीन, कॉलम टाइप ड्रिलिंग मशीन, रेडियल ड्रिलिंग मशीन, गैंग ड्रिलिंग मशीन, मल्टी स्पेंडल ड्रिलिंग मशीन। बेंच ड्रिलिंग मशीन, इस प्रकार की मशीनें विद्युत के द्वारा चलाई जाती हैं। यह बेंच के ऊपर फिट होती है, इसलिए इसे बेंच टाइप मशीन कहते हैं। इनके निम्नलिखित भाग हैं: बेस, पिलर, वर्क टेबल, स्पेंडल, चक, डेप्थ गेज एवं स्टॉप, फीड हैंडल, ड्राइविंग मोटर, बोल्ट गार्ड आदि। पिलर टाइप ड्रिलिंग मशीन, यह बड़े साइज की ड्रिलिंग मशीन होती है जिसको विभिन्न चालों पर चलाया जा सकता है। इसमें एक गोल आकार का पिलर होता है जिसके ऊपरी भाग पर मशीन का हेड फिट रहता है, जिसको स्क्रू की सहायता से पिलर के ऊपर या नीचे कहीं भी सेट करके कसा जा सकता है। इसके हैंड के नीचे एक टेबल फिट रहता है जिसको लीवर की सहायता से पिलर पर ऊपर या नीचे सेट किया जा सकता है। इस पर टी स्लॉट बने होते हैं जिसमें टी बोल्ट फिट करके मशीन वाइज या क्लैंप को टेबल के साथ बांधा जा सकता है। पिलर के सबसे नीचे बेस होता है जिस पर भी टी स्लॉट कटे होते हैं। मशीन के हेड पर वी ग्रुप वाली 2 स्टेप पुलियाँ फिट रहती हैं जिसमें एक पुली का संबंध मोटर से होता है तथा दूसरी का स्पिंडल से। दोनों पुलियों को एक वी बेल्ट के द्वारा आपस में जोड़ा जाता है। इस प्रकार बेल्ट को अलग-अलग स्टेपों पर लगाकर भिन्न-भिन्न चालों ली जा सकती हैं। इस प्रकार की मशीन को इस प्रकार की मशीन से प्रायः 19 मिलीमीटर या 3/4 इंच तक सुराख आसानी से कर सकते हैं।
कॉलम टाइप ड्रिलिंग मशीन, यह भी एक हेवी ड्यूटी ड्रिलिंग मशीन होती है जिस पर हम बड़े बड़े साइज के तथा गहरे सुराख किए जा सकते हैं। इसमें ऑटोमेटिक फीड दी जा सकती है। इस मशीन में मजबूत आयताकार कॉलम होता है तथा कैरेज को ऑटोमेटिक चलाते हैं तथा कैरेज को कॉलम पर कहीं भी फिट कर लेते हैं। रेडियल ड्रिलिंग मशीन, इस प्रकार की ड्रिलिंग मशीन प्राय उत्पादन करने वाली वर्कशॉपों में प्रयोग में लाई जाती है। इस पर बड़े साइज के जॉब बांधकर आसानी से ड्रिलिंग की जा सकती है। इस मशीन पर स्पेंडल को ऑटोमेटिक फीड भी दी जा सकती है। इसकी बनावट में बेस पर एक पिलर फिट रहता है और रैंक और पिनियन की सहायता से ऊपर या नीचे किया जा सकता है। पिलर के ऊपर एक आर्म फिट रहती है जिस पर कैरेज फिट कर दिया जाता है। इस कैरेज के साथ मोटर और स्पेंडल फिट रहते हैं। कैरेज को आर्म की एक व्हील की सहायता से आगे पीछे चलाया जा सकता है और लीवर की सहायता से कार के अनुसार वहीं पर भी सेट कर सकते हैं। मशीन की आर्म को पिलर पर चारों तरफ घुमाया जा सकता है और इसके टेबल को भी कहीं भी किसी भी कोण में सेट किया जा सकता है। इस मशीन पर बड़े बड़े जॉबों को टेबल पर बांधकर आर्म को पोजीशन को सेट करके सीधा या किसी कोण में आसानी से सुराख किया जा सकता है और अधिक शुद्धता में सुराख कर सकते हैं। गैंग ड्रिलिंग मशीन, इस प्रकार की मशीन मल्टी स्पेंडल ड्रिलिंग मशीन की तरह होती है। इसमें भी दो से अधिक स्पेंडल होते हैं और प्रत्येक स्पेंडल के साथ अलग मोटर लगी रहती है। इस प्रकार इसका प्रत्येक स्पेंडल अलग अलग चलाया जा सकता है। इसके प्रत्येक स्पेंडल के साथ अलग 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 स्पेंडल भी लगे रहते हैं। इस प्रकार इस मशीन के प्रत्येक स्पेंडल को भिन्न भिन्न चालों पर चलाया जा सकता है और नीचे और निजी हैंडल से फीड दी जा सकती है। यह मशीन प्रायः उत्पादन वर्कशॉपों में प्रयोग में लाई जाती है। मल्टी स्पेंडल ड्रिलिंग मशीन, यह मशीन गैंग ड्रिलिंग मशीन की तरह होती है। इस मशीन पर दो से अधिक स्पेंडल लगे होते हैं जो एक साथ चलते हैं। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग दो से या अधिक सुराख एक ही समय में किए जा सकते हैं। इस मशीन पर जितने स्पेंडल लगे होंगे उतने उन्हें एक ही हैंडल के द्वारा फीड दी जाती है। इस मशीन का अधिकतर प्रयोग उत्पादन वर्कशॉप में किया जाता है। इस मशीन पर कार्य करने से समय में काफ़ी बचत होती है। विधि निर्देश, ड्रिलिंग मशीन की साइज इसकी टाइप पर निर्भर करता है। जैसे पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन का साइज उसमें पकड़े जाने वाले अधिकतम व्यास वाले ड्रिल से लिया जाता है। स्पेंडल में बने मानक टेपर बोर साइज जैसे MT1, MT2, MT3 आदि। स्पेंडल और टेबल के बीच की लंब दूरी में अधिकतम दूरी जैसे 600 मिलीमीटर। स्पेंडल और केंद्र से स्तंभ की दूरी जैसे 215 मिलीमीटर। टेबल का व्यास जैसे 300 मिलीमीटर। स्पेंडल की चाल उसकी न्यूनतम एवं अधिकतम गति
जैसे 90 से 900 आरपीएम, पुली का पिलर ड्राइव, मोटर की अश्वशक्ति इत्यादि। ड्रिलिंग संक्रियाएं। ड्रिलिंग मशीन पर निम्नलिखित संक्रियाएं की जाती हैं। पहला ड्रिलिंग, दूसरा रीमिंग, तीसरा बोरिंग, चौथा काउंटर बोरिंग, पांचवा काउंटर सिंकिंग, छठा स्पॉट फेसिंग, सातवां टेपिंग, आठवां लैपिंग, नौवां ट्रिपेनिंग आदि। ड्रिलिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिल बिट और ड्रिलिंग मशीन की सहायता से गोल सुराख किए जाते हैं, उसे हम ड्रिलिंग कहते हैं। बोरिंग यह एक प्रकार की कार्य क्रिया है जिसमें किए हुए ड्रिल होल को एक एडजस्टेबल सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का प्रयोग करके बढ़ाया जाता है, उसे हम बोरिंग कहते हैं। काउंटर बोरिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिलिंग मशीन पर काउंटर बोरिंग टूल का प्रयोग करके किए हुए गोल सुराख के एक सिरे पर कुछ गहराई में बड़े साइज का गोल सुराख बनाया जाता है, जिसमें फ्लिस्टर या सॉकेट हेड वाले स्क्रू या बोल्ट का हेड आसानी से बैठ जाता है और ऊपर का सरफेस प्लेन बना रहता है। काउंटर सिंकिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिलिंग मशीन पर काउंटर सिंकिंग कटर का प्रयोग करके किसी किए हुए गोल सुराख के एक सिरे को शंकु आकार या चैम्पर किया जाता है, जिससे काउंटर सिंकिंग स्क्रू का हेड उसमें आसानी से बैठ सकता है और ऊपर की सरफेस प्लेन बनी रहती है। स्पॉट फेसिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिलिंग मशीन पर स्पॉट फेसिंग कटर का प्रयोग करके किसी किए हुए सुराख के सिरे पर ऊपरी सरफेस को स्मूथ करके लेवल में लाया जाता है, जिसमें बोल्ट का हेड या वॉशर इस स्मूथ सरफेस पर आसानी से बैठ सकती है। यह क्रिया प्रायः कास्टिंग किए हुए जॉबों पर की जाती है। रीमिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिलिंग मशीन पर मशीन रीमर का प्रयोग करके किए हुए गोल सुराख को शुद्ध साइज में लाया जाता है और फिनिशिंग भी किया जाता है। टैपिंग यह एक प्रकार की क्रिया है जिसमें ड्रिलिंग मशीन पर टैप का प्रयोग करके किसी किए हुए गोल सुराख में अंदरूनी चूड़ियां काटी जाती हैं। ड्रिलिंग मशीन एसेसरीज ड्रिलिंग मशीन एसेसरीज ड्रिल का प्रयोग करने के लिए ड्रिल मशीन के स्पेंडल में बांध का प्रयोग में लाया जाता है। ड्रिल की शैंक विभिन्न आकारों और साइज में पाई जाती हैं, जिसके कारण उन्हें विभिन्न साधनों के द्वारा बांधा जाता है। इस प्रकार जिन साधनों के द्वारा ड्रिल को मशीन के स्पेंडल के साथ बांधा जाता है उन्हें ड्रिलिंग होल्डिंग कहते हैं, जो प्राय निम्नलिखित प्रकार की हैं। ड्रिल चक
ड्रिलिंग करते समय स्ट्रेट शैंक ड्रिल को पकड़ने के लिए ड्रिल चक का प्रयोग किया जाता है। वर्कशॉप में अधिकतर थ्री जा चक का प्रयोग किया जाता है, जो अपनी क्षमता के अनुसार विभिन्न साइजों के ड्रिल आसानी से पकड़ सकता है। इसके ऊपर वाले भाग में आर्बर फिट रहती है, जो कि मोर्स स्टैंडर्ड टेपर में बनी होती है। ये आर्बर ही मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख में फिट होती है। चक के नीचे वाले भाग में तीन जा लगे होते हैं, जिनको जॉक जिनको चक की सहायता से समायोजित करके विभिन्न साइजों की ड्रिल आसानी से बांधे जा सकते हैं। कुछ छोटे साइज के ड्रिल चक ऐसे होते हैं जिनके जा को समायोजित करने के लिए चक की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि इनकी बॉडी के ऊपर गोल खोल वाले भाग पर नर्लिंग की होती है, जिसको हाथ की पकड़ देकर जॉज को समायोजित करके छोटे छोटे साइज के ड्रिल आसानी से बांधे जा सकते हैं। ये ड्रिल प्रायः 1/4 इंच या 6 मिलीमीटर की क्षमता वाले ड्रिल होते हैं। ये ड्रिल चक प्रायः 1/4 इंच या 6 मिलीमीटर की क्षमता वाले होते हैं, जिनको ब्रिस्ट ड्रिलिंग मशीन पर देखा जा सकता है। स्लीव: जब किसी टेपर शैंक ड्रिल या ड्रिल चक की शैंक ड्रिल मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख में छोटे साइज की होती है, तो स्लीव का प्रयोग किया जाता है। इसके अंदर मोर्स स्टैंडर्ड टेपर का सुराख बना होता है। इसके अंदर बने टेपर सुराख में ड्रिल चक या टेपर शैंक ड्रिल को शैंक फिट करके इसका ऊपरी भाग मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख में फिट कर दिया जाता है। इसके अंदर मोर्स स्टैंडर्ड टेपर का सुराख बना होता है। इसके अंदर बने टेपर सुराख में ड्रिल चक या टेपर शैंक ड्रिल की शैंक फिट करके इसका ऊपरी भाग मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख में फिट कर दिया जाता है। स्लीव प्रायः साइज के अनुसार कई नंबरों में पाई जाती है, जैसे 0 से 1, 1 से 2, 2 से 3, 3 से 4 इत्यादि। इस प्रकार पहला नंबर अंदर के टेपर सुराख का और दूसरा नंबर बाहर वाले टेपर भाग का होता है। इन नंबरों के अनुसार साइज व कोण मार्स स्टैंडर्ड टेपर में चार्ट में देखा जा सकता है। सॉकेट: स्लीव के समान सॉकेट भी वर्कशॉप में टेपर शैंक ड्रिल के साथ प्रयोग में लाई जा सकती है, परंतु इसका प्रयोग तब किया जाता है जब ड्रिल की टेपर शैंक का साइज ड्रिल मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख से बड़े साइज का होता है। इस सॉकेट का ऊपर का भाग मशीन के स्पेंडल के टेपर सुराख के अनुसार होता है और नीचे का भाग बड़े साइज का होता है, जिसमें बड़े साइज को शैंक पकड़ी जा सकती है। ड्रिल चक, टेपर शैंक, ड्रिल स्लीव और सॉकेट को मशीन के स्पेंडल से बाहर निकालने के लिए ड्रिल शाफ्ट का प्रयोग किया जाता है। ड्रिल ड्रिफ्ट: ड्रिल ड्रिफ्ट प्रायः माइल्ड स्टील से बनाई जाती है, जिसको स्पेंडल या स्लीव या सॉकेट के स्लॉट में डालकर और दूसरे सिरे से हथौड़े से हल्की चोट लगाकर ड्रिल चक, स्लीव या सॉकेट इत्यादि को आसानी से अलग किया जाता है। वाइस: जब ड्रिलिंग मशीन पर कोई ऑपरेशन करना होता है, तो मशीन के साथ
जॉब को अच्छी तरह से बांधने के लिए क्लैम करने की आवश्यकता होती है। यदि कार्य करते समय जॉब को ड्रिल मशीन के टेबल के साथ अच्छी तरह से नहीं बांधा जाता तो जॉब कंपन करने लग करता है, जिससे जॉब खराब हो सकता है, ड्रिल टूटने की संभावना रहती है और दुर्घटना भी हो सकती है। जिन साधनों का जिन साधनों के द्वारा जॉब को मशीन के टेबल के साथ बांधते हैं, उन्हें पकड़ने की आवश्यकता होती है, वह निम्न प्रकार के हैं। वाइस, मशीन वाइस। मशीन वाइस को पहले टी बोल्ट की सहायता से टेबल के साथ अच्छी तरह बांध लेते हैं और इसके बाद जॉब को मशीन वाइस में बांधकर कोई भी ऑपरेशन आसानी से किया जा सकता है। कार्य के अनुसार निम्नलिखित मशीन वाइस अधिकतर प्रयोग में लाई जाती हैं। प्लेन मशीन वाइस, ये साधारण प्रकार की मशीन होती है जिसका प्रयोग साधारण प्रकार के जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है। स्लेबल बेस मशीन वाइस, यह प्लेन मशीन वाइस की तरह होती है, जिसको एक गोलाकार बेस में फिट किया जाता है, इसलिए इसको गोलाकार बेस पर स्थित टेबल पर समानांतर चारों ओर किसी भी कोण में घुमाया जा सकता है। जॉब पर ड्रिलिंग करनी हो तो इसको वाइस में बांधकर कार्य किया जा सकता है। यूनिवर्सल मशीन वाइस, इस प्रकार की मशीन वाइस टेबल के समानांतर गोलाकार बेस के चारों तरफ घूम सकती है और मशीन के टेबल के साथ किसी भी कोण में इसको घुमाया जा सकता है। इस वाइस में जॉब को बांधकर एंगल में ड्रिलिंग की जा सकती है। क्लैंप, ड्रिलिंग मशीन के टेबल में साथ जॉब को मशीन वाइस के अतिरिक्त स्ट्रेट क्लैंप से भी बांध सकते हैं, जो कि विभिन्न प्रकार के प्रयोग में लाए जाते हैं। प्रायः बोल्ट के लिए सुराख या स्लाइड बने होते हैं। वर्कशॉप में प्रायः प्लेन क्लैंप, एडजस्टेबल क्लैंप, यू क्लैंप, फिंगर क्लैंप आदि का प्रयोग किया जाता है। स्टेप ब्लॉक, यह एक प्रकार का स्टील का ब्लॉक होता है जिस पर दो या दो से अधिक स्टेप बने होते हैं। इसका प्रयोग वहां पर किया जाता है जहां पर भिन्न भिन्न ऊंचाइयों के जॉबों को स्ट्रेप क्लैंपों की सहायता से बांधना हो। स्ट्रेप क्लैंप के दूसरे छोर को सहारा देने के लिए स्टेप ब्लॉक का प्रयोग किया जाता है। वी ब्लॉक, वी ब्लॉक प्रायः जोड़े में पाए जाते हैं। इसका प्रयोग प्रायः वहां पर किया जाता है जहां पर किसी गोल आकार का जॉब पर ड्रिलिंग करनी हो। गोल आकार की जॉब पर ड्रिलिंग ऑपरेशन करते समय वी ब्लॉक से सहारा वी ब्लॉक से सहारा देकर बांधा जाता है। एंगल प्लेट, यह अंग्रेजी के अक्षर एल की आकार में बनी होती है। इसके दो चौड़े फेस होते हैं जिसको 90 डिग्री के कोण में बनाकर फिनिश कर दिया जाता है। इसके प्रत्येक फेस पर स्लॉट या सुराख बने होते हैं। इसका प्रयोग ड्रिलिंग करते समय ऐसे जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है जिनको मशीन वाइस या स्ट्रिप क्लैंप के द्वारा नहीं बांधा जा सकता। सी क्लैंप, ये अंग्रेजी के सी आकार में क्लैंप होता है जिसका प्रयोग ड्रिलिंग करते समय दो या दो से अधिक जॉबों को पकड़ने के लिए किया जाता है। टू मेकर क्लैंप, इस क्लैंप में दो जाव होते हैं और इनको दो स्क्रू के द्वारा जोड़ा जाता है। इसका प्रयोग ड्रिलिंग करते समय दो या दो से अधिक पार्ट्स को आपस में पकड़ने के लिए किया जाता है। टी बोल्ट,
यह अंग्रेजी के टी बोल्ट के आकार का होता है, जिसकी सहायता से मशीन वाइज या स्ट्रेट क्लैंप आदि को मशीन के साथ टेबल को आसानी से बांध सकते हैं। सारांश। मशीन पे ड्रिलिंग मशीन पर कार्य करते समय हमें कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जो कि इस प्रकार हैं। ड्रिलिंग ऑपरेशन करते समय निम्नलिखित बातों को ध्यान में रखना चाहिए। सर्वप्रथम, ड्राइंग के अनुसार जॉब पर ड्रिल होल के लिए मार्किंग कर लेनी चाहिए। कार्य के अनुसार ड्रिल का चयन करना चाहिए और उसके कटिंग एंगल को धातु के अनुसार सही कोण में ग्राइंड कर लेना चाहिए। ड्रिल मशीन को चेक कर लेना चाहिए कि वह अच्छी तरह से चालू हालत में है या नहीं। यदि मशीन चालू हालत में है तो उसे अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। मार्किंग किए हुए जॉबों को ड्रिल मशीन की टेबल के साथ मशीन वाइज व क्लैंप की सहायता से अच्छी तरह से बांध लेना चाहिए। यदि जरूरत पड़े तो जॉब के नीचे लकड़ी या पैकिंग लगा देनी चाहिए। ड्रिल मशीन के टेबल को जरूरत के अनुसार ऊंचाई में समायोजित कर लेना चाहिए। ड्रिल मशीन के स्पेंडल के साथ अच्छी तरह से ड्रिल मशीन के स्पेंडल के साथ अच्छी तरह से बांध लेना चाहिए और ड्रिल को सेंटर में लगे पंच निशान की सीध में सेट कर लेना चाहिए। ड्रिल मशीन के स्पेंडल को घुमाकर चेक कर लेना चाहिए कि ड्रिल सेंटर में घूम रहा है या नहीं। ड्रिल मशीन की स्पीड को आवश्यकता अनुसार सेट कर लेना चाहिए। ड्रिल मशीन को चालू करते समय ड्रिलिंग ऑपरेशन शुरू करना चाहिए। जब ड्रिल जॉब के अंदर थोड़ा सा प्रवेश कर जाए तो मशीन को बंद करके चेक कर लेना चाहिए कि ड्रिल सेंटर में हो रहा है या नहीं। यदि ड्रिल सेंटर में यदि ड्रिल सेंटर से आउट हो जाए तो राउंड नोज चीजल का प्रयोग करके ड्रिल होल का सेंटर ठीक करके दोबारा ड्रिलिंग शुरू करनी चाहिए। ड्रिलिंग करते समय यदि ड्रिल जॉब के दूसरी सिरे तक पहुंच जाए तो फीड कम कर देनी चाहिए। धातु के अनुसार उचित कूलेंट का प्रयोग करना चाहिए। कटे हुए चिप्स को ब्रश से साफ कर लेना चाहिए। ड्रिलिंग ऑपरेशन समाप्त हो जाने के बाद मशीन व जॉब को अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए। धन्यवाद। आज मैंने ड्रिल मशीन पर आपको प्रशिक्षण प्रदान किया। आशा है कि आपको यह प्रशिक्षण भविष्य हेतु मददगार होगा। धन्यवाद।